श्री राम, स्वागत है आप सबका मेरे इस प्यारे से वीडियो में। तो आज ठंड बहुत ज़्यादा है क्योंकि सुबह-सुबह आज बारिश आई है और नई साल की शुरुआत बारिश के साथ हुई है। और मैं आ गई हूँ सुबह-सुबह किचन गार्डन में अमरूद की तलाश में और मुझे मिल चुका है बहुत ही सुंदर पका हुआ फ्रेश अमरूद। ये देख सकते हैं आप। और सुबह-सुबह इस अमरूद को खा गए हैं तोते और अब इसको मैं छुपा देती हूँ। इसे भी छुपा देती हूँ। और करते हैं किचन गार्डन की सैर। आज बारिश की वजह से और भी सुंदर लग रहा है किचन गार्डन, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। ये देख सकते हैं कैसे पानी भरा पड़ा है फूलों पे। आज ठंड बहुत ज़्यादा है। ये देख सकते हैं सूर्य भगवान जी नहीं दिख रहे हैं आज और सरसों पूरी नीचे झुक गई है।